इस वीडियो में आप लोग ये सीखेंगे जैसे कि ये टेंशन स्प्रिंग खराब हो गया तो इसको कैसे चेंज करेंगे घर बैठे आसानी से बिना मैकेनिक से दिखाएं। केवल आपको स्प्रिंग लाना है और इसको चेंज कर लेना है। यहाँ पे बहुत सारे लोग इसको चेंज करते हैं लेकिन ये उल्टा सीधा ये लगा देते हैं, जिसकी वजह से आपकी मशीन जो भी अच्छी चलती है वो और भी ख़राब हो जाती है। तो इस वीडियो में आप लोग यही सीखेंगे कि इस टेंशन स्प्रिंग को आपको कैसे लगाना है, कैसे सेटिंग करना है। अगर ये इस स्प्रिंग को अगर आप अच्छे से न्यू लगाते हैं तो आपकी मशीन सिलाई बिल्कुल फ्रेश देगी, और इसके अगर आप गलत तरीके से लगाते हैं ये स्प्रिंग तो आपकी मशीन सिलाई फ्रेश अच्छी नहीं देगी और धागा तोड़ेगी। देख सकते हैं, इसको आप खोल दीजिए और इसको निकाल देना है बाहर, और यहाँ पे खोल देते हैं। इसको सारा ये एक बार में ऐसे निकाल लीजिए। इसके अंदर एक पिन होता है, इस पिन को आप निकाल लीजिए। यहाँ पे इसको आप निकाल दीजिए। अब देखिए, इसको बिल्कुल अच्छे से आपको साफ़ करना है और उसके बाद इसको लगाना। ये आप देख सकते हैं ये किस तरह से ये हो गया, बिल्कुल ये कट गया है। चलते चलते ये यहाँ पे ये कट गया है, यहाँ पे ये घिस गया है बिल्कुल। तो इसको हमको न्यू लगाना ही पड़ेगा, और ये यहाँ पे ये बिल्कुल ये लूज हो जाता है। तो इसको साफ़ करना है आपको। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, ये पूरा सेट ही लगा देते हैं, लेकिन कोई मतलब नहीं दोस्तों। आप स्प्रिंग भी लगा देंगे तभी उतना ही काम करेगा जितना नया वाला करेगा। यहाँ पे ये है आपका नया वाला स्प्रिंग, यहाँ पे देख सकते हैं ये थोड़ा सा झुका हुआ है। तो आपको क्या करना है, पिलास की हेल्प से इसको थोड़ा सा इसको ऊपर उठाना पड़ेगा ऐसे। इससे ये होगा कि आपकी मशीन, यहाँ देखिए ये सुंदर दिख भी रहा है और सिलाई बिल्कुल ये फ्रेश देगा। बस इसको जैसे ऐसे ही लगा देना है, इसको साफ़ कर लेना है बस। चाहे तो टीथ ब्रश भी मार लीजिए सारे में, स्प्रिंग है इसमें भी टीथ ब्रश मार लीजिए। ये आपका हो गया। सबसे पहले आपको क्या करना है, ये जो स्प्रिंग है स्प्रिंग को इसमें लगाना है, लेकिन यहाँ पे ये जो आपका ये जो स्प्रिंग वाला ये जो थोड़ा सा इसको दाबना है अंदर की साइड में इस तरह से ऐसे। यहाँ देखिए थोड़ा सा नीचे ही आ गया, सही है। इस राड में इसको लगाइए पहले, फिर ये जो पत्ती है थाली है इसको लगाइए यहाँ पे, यहाँ देखिए ऐसे। उसके बाद ये दूसरा वाला ऐसे लगाना है इसके ऊपर से ये। उसके बाद आपको ये चीज़ लगाना है यहाँ पे, ये देखिए हो गया। और ये लगाइए ऐसे। लगाने के बाद यहाँ पे ये जो घाट है इसमें खांचा ये चीरा बना हुआ है, इसमें ये स्प्रिंग का ये भाग ऐसे लगा देना ला के। यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा सा टाइट हो रहा है। यहाँ देखिए ये आगे इसको खींचना है। ये देखिए ये आपका आगे आ गया। यहाँ देखिए ये ऐसे काम अच्छे से करना चाहिए, बिल्कुल सही है। इसको लगाइए और यहाँ पे ये जो स्प्रिंग है इसको लगा दीजिए। ये जो नट है इसको टाइट कर दीजिए बस। बस आपको ऐसे लगाना है, जिस तरह से हमने लगाया सेम ऐसे आपको लगा देना है। यहाँ देखिए अब ये कितना अच्छे से ये काम कर रहे हैं, यहाँ देखिए। बस ये दोस्तों ये चुटकियों का काम है, क्योंकि देखिए लेकिन फिर भी कोई भी काम हो करने का तरीका होता है, सही तरीका होता है। सही तरीके से करेंगे कोई भी परेशानी नहीं होगा और वो काम आसानी से हो जाएगा। यह है आपका पुराना वाला, ये देखिए किस तरह से ये हो गया, और ये है आपका नया वाला यहाँ पे। सही है, हमने लगा दिया। बस आपको ऐसे लगाने के बाद इस तरह से ये ज़्यादा ये टाइट नहीं होना चाहिए और ज़्यादा ये ढीला भी नहीं होना चाहिए, और ये आपका बिल्कुल ये सही है। ठीक है, अब हम इसमें मशीन में लगा देंगे आसानी से। इसमें अब आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, जैसे ये लगा हुआ था सेम मशीन में ऐसे लगा देना है आपको। और यहाँ से ये जो पेच है इसको हम टाइट कर देते हैं। ये देखिए ये आपका ऐसे काम कर रहा है, ये सही है। ऐसे ही लगा के देखना ये कहीं
निकलेगा तो नहीं। देखिए कभी कभी क्या होता है, ये जो नट है ये बाहर ऐसे भीग देता है, तो यहाँ से इसको ऐसे आपको ऐसे फैला लेना है। अब ये देखिए आपका टाइट हो गया, स्प्रिंग हमने लगा दिया, सही है। ये जो फेस प्लेट है, फेस प्लेट को ऐसे लगा दीजिए, कस दीजिए इसको। देखिए दोस्तों ये आपका हो गया। ये जानकारी आपको अच्छा लगा, समझ में आया, कुछ सीखने मिला हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ठीक है, सिलाई मशीन से रिलेटेड हर एक वीडियो देखने के लिए, सीखने के लिए। ठीक है दोस्तों।